वीडियो में आप बताने वाला हूँ कि आप अपने मोबाइल में यहाँ पर आप फनी प्रैंक साउंड एप्लीकेशन को कैसे यूज़ कर सकते हो। जेफबॉक्स एप्लीकेशन कैसे इस्तेमाल करेंगे, प्ले स्टोर से आपको इस ऐप को डाउनलोड कर लेना है। ऐप डाउनलोड करने के बाद दोस्तों कुछ इस तरीके से यहाँ पर ये फनी प्रैंक टाइप की एप्लीकेशन इस्तेमाल करने के लिए ऐप को ओपन करने के बाद कुछ टाइम वेट करेंगे। ऐप जो है ओपन हो जाएगी, आपको इसे कम्प्लीटली ओपन होने देना है। सो गाइज आप देख सकते हो एप्लीकेशन को जैसे ही आप ओपन करोगे तो यहाँ पर गाइज आपको जिस भी टाइप का किसी के साथ प्रैंक करना है तो यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन है, किसी भी ऑप्शन को आप सिलेक्ट कर सकते हो। जैसे अगर आपको यहाँ पर मैं ऑप्शन सिलेक्ट करके आपको दिखा ले तो ऊपर की ओर बहुत सारी कैटेगरीज भी आपको मिल जाती है। सो यहाँ पर आप जो हेयर टाइप की यहाँ पर मैं कैटेगरी सेलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ पर गाइज एक जो नेटवर्क चूज़ कर लेता हूँ और इस तरीके से यहाँ पर आप इस पर क्लिक करते हैं। यहाँ पर ये ट्रिमर की टाइप यहाँ पर ये चालू हो जाएगा और यहाँ पर गाइज हेयर कटिंग के टाइप से या कुछ इस तरीके से आप जो है प्रैंक यहाँ पर जिसके साथ करना चाहते हो यहाँ पर आप कर सकते हो। तो यहाँ पर कुछ ऐड शो करते हो, ऐड को कट करेंगे तो गाइज आपको बहुत सारे आइकन मिल जाते हैं। इसके बाद यहाँ पर गाइज आपको यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन मिल रहे हैं। जिस भी टाइप का प्रैंक करना है यहाँ से आप ऑप्शन को सिलेक्ट करते हो। मैं गन चूज करता हूँ। अब देखो कुछ इस तरीके से आप प्रैंक किसी भी यहाँ पर आप कर सकते हो। इस तरीके से आप इस एप्लीकेशन का अपने मोबाइल में इस्तेमाल कर सकते हो।